अबे सूखे हुए आम की थूकी हुई गुठली, मोटरसाइकिल को मिनी बस समझ के रखा है क्या रे ससुरा? क्या करूं भाई साहब, मेरी आर्थिक स्थिति थोड़ी खराब चल रही है। पहले तू ही बता, इतना सज धज कर तू कहाँ जा रहा है ससुरा? आज मेरी शादी है जनाब, मैं उसी सिलसिले में अपने होने वाले ससुराल जा रहा हूँ। अबे साले, बधाई हो कटोरा शरीफ, लेकिन तू अकेला क्यों जा रहा है रे? बाराती कहाँ है ससुरा? मैं अकेला कहाँ हूँ भाई साहब, मेरे साथ मेरी 3 बेगम जा रही हैं। हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ।